तो आप देख सकते हैं फिलहाल आग का आनंद ये सारे बच्चा लोग ले रहा है। एक देखो क्या मुस्कुरा रहा है, ये भैया है। ये देखिए एकदम छया खचड़ा है, लफुआ नंबर 1, ये लफुआ नंबर 2, लफुआ नंबर 3। ठंडा लगता है जी? ठंडा में कैसन मन करता है? आई देखिए, आई देखिए, आई देखिए चला सबको। ये सबसे लफुआ तो ये है, इसको आप ध्यान से देखिए। वांटेड, वांटेड है, वांटेड। बीड़ी दुखता है, बादल के कोने जाता है। गलत बात है, बीड़ी उड़ी नहीं पीना चाहिए, कैंसर हो जाएगा गधा लड़का। बादल के उसको पापा ये सब घूर का। आई सर जी देखिए चाय का आनंद ले रहे हैं। ओ सर जी कुछ बोलिए, ठंडा में चाय कैसा लग रहा है? बड़ा अच्छा लग रहा है, चाय का चुस्की ले रहे हैं। आने का तो घूर का भी आनंद हो रहा है। क्या बात है। तो आप लोग भी ठंडा में घूर खूब से किए, इधर उधर मत जाइए नहीं तो ठंडा लग जाएगा।